हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब आज मैं मक्के की रोटी बनाना सिखाऊंगी एकदम खास तरीकों के साथ आपने सोचा भी नहीं होगा कि मक्के की रोटी बनाना इतना आसान भी हो सकता है एकदम फुली फुली मक्के की रोटी जैसे आप नॉर्मल रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही पतली सी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट नॉर्मल रोटी की जैसा शिर्प शिर्प के जैसा बनकर तैयार होगा सिर्फ और सिर्फ मक्के के आटे का ही मैं रोटी बनाना सिखाऊंगी और इसमें कोई भी गेहूं का आटा मैं नहीं मिलाऊंगी और ना ही प्लास्टिक पे बेलना और ना ही हाथ से बेलना एकदम आप नॉर्मल रोटी की तरह बेल कर बना सकते हैं बनाना बहुत ही आसान है और बिल्कुल ही अलग तरीका है आपने बिल्कुल सोचा भी नहीं होगा तो आप सब कहते हैं ना कि हमारा जो रोटी है वो फूलता नहीं है फट जाता है और वो चिपक जाता है मैं अच्छे तरीके से बना नहीं पाती हूँ तो आप पहली बार में ही बिल्कुल ही परफेक्ट मक्के की रोटी बनाना सीख जाएंगे अगर आप हमारे तरीके से बनाना चाहेंगे और बनाएंगे तो और देखिए कितना फुला फुला सा ये बनकर तैयार हो रहा है ना बस आपका भी ऐसा ही बनकर तैयार होगा तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और लाइक भी जरूर कीजिएगा आपका एक लाइक हमें बहुत सपोर्ट करता है और ये दोनों बिल्कुल फ्री है लाइक करना और सब्सक्राइब करना तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर मैंने मक्के का आटा ले लिया है और ये आटा एक कटोरा है हमारे तरफ इसे कटोरा कहते हैं यानी कि एक बोल ले लिया है और एक बोल में आधा बोल है पूरा मैंने नहीं लिया है मतलब आधा बोल मक्के का आटा और आधा बोल मक्के के आटे के अनुसार मैंने उसी बोल से एक बोल पानी ले लिया है पानी को डाल दिया है खोलाने के लिए और जब पानी अच्छी तरीके से खोल जाए तो उसमें से आधा पानी निकाल लेंगे यानी कि एक बोल मैंने जो डाला था पानी उसमें से आधा बोल पानी मैंने खोला अलग निकाल लिया है और देखिए इस तरीके से निकाल लिया है और अब जो आधा पानी है इस पानी को रखेंगे आंच पर और फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे मक्के को डालेंगे यानी कि मक्के का जो आटा है उसमें डालेंगे और इस तरीके से किसी भी चीज़ से आप चलाते रहिएगा आंच देखिएगा धीमा ही रखिएगा और इस तरीके से मिक्स कर लीजिएगा और अब मिक्स होने के बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे ठीक है अब यहाँ पे गैस से नीचे रखेंगे आंच से नीचे रखेंगे और हल्का हल्का सा जो गर्म पानी हमने निकाल लिया था उसे एक से दो चम्मच डालते हुए आप मिलाते जाइएगा और जब तक ये अच्छा सा सॉफ्ट सा डो तैयार हो जाएगा तब तक ये इसे करते रहना है यानी कि बीच बीच में चेक करते रहिएगा हाथ से इसे टच करके देखिएगा रोल रोल करके देखिएगा अगर आपका बढ़िया सा परफेक्ट डो तैयार हो रहा है तब ठीक है नहीं अगर हो रहा है तो आप इसी तरीके से एक से दो चम्मच पानी खौलाया हुआ डालते जाइए ऊपर से और इसे मिक्स करते जाइए और एकदम नॉर्मल आटा की तरह आपको गूंद लेना है देखिए इस तरीके से चेक करेंगे तो ये बिल्कुल ही अब परफेक्ट हो गया है एकदम नॉर्मल आटा के जैसा हो गया है तो अब क्या करेंगे कि पानी डालना बंद कर देंगे ये जो हम पानी डाल रहे थे ना गर्म पानी ऊपर से थोड़ा थोड़ा उसे डालना बंद कर देंगे और अब इसे एक बड़े से भगोने में निकालेंगे आटा गूंदने वाले जो भगोना होता है उसमें निकालेंगे और निकालने के बाद एक साइड में आपको लेना है एक कटोरी नॉर्मल पानी और एक अलग कटोरी में लेना है आपको तेल तो तेल कोई भी ले लीजिएगा और आपको क्या करना है कि बिल्कुल अभी आटा तो गर्म है तो इसी गर्म आटे में थोड़ा थोड़ा तेल और थोड़ा थोड़ा पानी हाथ में चिपकाते हुए आपको आटा गूँध लेना है तो बीच बीच में आप तेल का भी इस्तेमाल कीजिएगा इस तरीके से और बीच बीच में आप पानी का भी इस्तेमाल कीजिएगा और आप काफ़ी बढ़िया से सॉफ्ट सा डो तैयार कर लीजिएगा बनाना बहुत ही आसान है एक बार इस तरीके से आटे को गूंधिए और बनाइए रोटी बहुत आपको पसंद आएगा तो इस तरीके से काफ़ी बढ़िया से गूँ लेना है और अब हमारा जो आटा है मक्के का काफ़ी बढ़िया से गूँ चुका है तो अब इसे क्या करेंगे की फिंगर में पानी और तेल मैंने ले लिया है और एक चिकना सा गोल सा डो तैयार कर लेंगे और काफ़ी बढ़िया से रब रब कर लेंगे और देखिए काफ़ी बढ़िया सा हमारा आटा भी गूँज चुका है तो अब फिर से काफ़ी बढ़िया से आटे के ऊपर से तेल चिपकाएंगे और देखिए तेल ऊपर से अगर आप कोट करते हैं ना तेल का कोटिंग करते हैं तो आटा जो है वो सूखता नहीं है और बिल्कुल ही सॉफ्ट सा बना रहता है अब काफ़ी बढ़िया से आटा तो हमारा तैयार हो चुका है मैंने गूँध लिया है आटा को तो अब क्या करना है कि सूती का कपड़ा लेना है और सूती का जो कपड़ा है ना उसको पहले गीला कर लीजिएगा और गीला करने के बाद इसका पानी जो है वो निचोड़ लीजिएगा और निचोड़ने के बाद आटा को इस तरीके से ढक देना है और ढकने के बाद आप इस तरीके से रोटी बनाने के लिए डो आपको लेना है और जितना डो आपको लेना है उतना लीजिएगा और दोबारा से आटा को फिर से गीले कपड़े से ढक कर रखिएगा इस तरीके से ताकि आटा जो है वो सूखे नहीं और हमारा सॉफ्ट सा रोटी बनकर तैयार हो अब आप इस आटे को एकदम नॉर्मल रोटी की तरह आप बेल सकते हैं और इसे हल्के हल्के हाथों से बेलिएगा क्योंकि ये मक्के का आटा है ना तो इस कारण से थोड़ा सा ये गीला गीला जैसा होता है तो आप इसे हल्के हाथों से गोल गोल आकार दे दीजिएगा और देखिए मक्के की रोटी तो वैसे थोड़ी सी मोटी ही अच्छी लगती है खाने में इसका मीठापन आता है मतलब स्वाद जो आता है वो मीठा मीठा सा आता है लेकिन मैं आपको सिखा रही हूँ कि आप इसका पतला भी बना सकते हैं और बिल्कुल ही ये क्रैक नहीं होगा फटेगा नहीं और आप नॉर्मल रोटी की तरह इसे बना सकते हैं तो चलिए हमारा बहुत ही बढ़िया सा ये रोटी बन चुका है अब इसे तवे पर सेक लेते हैं तो मीडियम आंच पे या फिर धीमी धीमी आंच पर आप इस तरीके से नॉर्मल रोटी के जैसा सेक लीजिए और आप पाएंगे कि ये फुला फुला सा बनकर तैयार होगा तो देखिए कितना बढ़िया सा ये फूल भी रहा है तो आप इस तरीके से सेक लीजिए और अगर आप चाहें तो इसे डायरेक्ट आँच पर भी सेक सकते हैं और इसका अच्छा सा कलर इसके ऊपर ला सकते हैं तो देखिए कितना बढ़िया सा हमारा मक्के की रोटी बनकर तैयार है अब इसके ऊपर से बटर लगा देंगे और इसे आप सरसों का साग के साथ खाइए या फिर लहसुनी मेथी या फिर लहसुनी पालक के साथ भी खा सकते हैं बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियोज में तब तक के लिए थैंक यू सो मच टेक केयर एंड बाय बाय